दोस्तों, मैं राजीव कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल राज टाइपिंग सेंटर में। आज हम लोग यहां पर इकट्ठा हुए हैं। प्रीवियस टाइपिंग टेस्ट का जो रिजल्ट है वो आ चुका है और उसमें 5 जो मेरे टॉपर हैं उनको मैं आज पुरस्कार से सम्मानित करने जा रहा हूं। तो मैं बारी बारी उनका नाम लूंगा और वो एक एक करके आएंगे और पुरस्कार ग्रहण करेंगे। ठीक है, सबसे पहले स्थान पर है गौतम कुमार 6 इवनिंग बैच के, जिन्होंने 45 स्पीड लाया है और 100% एक्यूरेसी लाया है। ठीक है, तो प्लीज यहां आए गौतम कुमार और अपना प्राइज रिसीव करें। साइड में। और दूसरे स्थान पे हैं रणधीर कुमार। रणधीर कुमार 9th इवनिंग है ना, जिन्होंने 48 स्पीड लाया है, लेकिन थोड़ा सा एक्यूरेसी में चूक हो गया इसलिए सेकंड पर आए हैं। 99% एक्यूरेसी लेकर इन्होंने सेकंड स्थान प्राप्त किया है। और तीसरे स्थान पे हैं शशि कुमार 6 इवनिंग बैच के, जिन्होंने टाइपिंग स्पीड लाया है 45 और एक्यूरेसी इनका है 99% और ये तीसरे स्थान पर आए हैं। और चौथे स्थान पे हैं मनीष कुमार 9th मॉर्निंग, जिन्होंने 45 स्पीड लाया है और एक्यूरेसी इनका है 98% और इन्होंने चौथा स्थान प्राप्त किया है। और पांचवें स्थान पे हैं संजीव कुमार 7th इवनिंग, इन्होंने 41 लाया है स्पीड और 99% एक्यूरेसी प्राप्त किए हैं। और एक इंपॉर्टेंट नोटिस, जो भी बेल्ट्रॉन के विद्यार्थी हैं सभी को मैं सूचित करना चाहूंगा कि बेल्ट्रॉन का डेट, संभावित डेट जो है वो सितंबर में है। ठीक है, डेट अभी क्लियर नहीं हुआ है, तो डेट क्लियर होने से पहले आपको टेस्ट का जो प्रारूप है वो उसके साइट पर आ जाता है। उसके ठीक 1 महीना बाद आपका एग्जाम लेता है। तो अभी तक उस तरह का कोई लिंक अभी प्रोवाइड नहीं किया गया है। तो मैं गुजारिश करूंगा आप लोगों से कि सभी लोग अपने तैयारी को बरकरार रखें और अच्छा परफॉर्मेंस दे और जॉब प्राप्त करें। क्योंकि मेरे सेंटर से अभी तक बहुत सारे बच्चे बेल्ट्रॉन में भी जा चुके हैं और बहुत सारे जॉब में भी जा चुके हैं। ठीक है, तो आप लोग मेहनत कीजिए। और थोड़ा सा मैं 2 शब्द इन लोग से बुलवाना चाहूँगा इस टाइपिंग सेंटर के बारे में। तो शशि कुमार बताएंगे इस सेंटर के बारे में कि जब ये सेंटर में आए थे तो किस स्थिति में थे। पहले तो सर आपका धन्यवाद पुरस्कार के लिए। हम सेंटर में आए थे तो हम पूरा जीरो थे, 0 to हीरो सफ़र यहाँ पे पूरा किया हूँ। और मेरा स्पीड एक्यूरेसी, मुझे कुछ बेसिक भी नॉलेज पता नहीं था, मतलब कंप्यूटर क्या होता है, जो टाइपिंग क्या होता है, कीबोर्ड क्या होता है। सर के गाइडेंस में पूरा मैंने यहाँ पे कवर किया, स्पीड कवर किया, एक्यूरेसी के साथ किया। और सर गाइडेंस देते हैं, बेसिक टू पूरा बुक के साथ पढ़ाते हैं। और कहना चाहेंगे कि यही आप लोग भी जुड़िए सर से, राज टाइपिंग सेंटर से। आपको बहुत ही कम समय में अच्छी टाइपिंग और स्किल के साथ आपको सिखाया जाएगा। और यही कहना चाहेंगे कि जल्द से जल्द जुड़िए, अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए। तो जैसा कि मेरे प्रिय विद्यार्थी ने बोला इस सेंटर के बारे में, तो अगर आप भी इस सेंटर का हिस्सा बनना चाहते हैं तो आप इस सेंटर में ज्वाइन कर सकते हैं। मेरा एड्रेस है रामकृष्ण कॉलोनी, बाजार समिति, केला मंडी के पीछे। और अगर आप इस लोकेशन में रह रहे हैं तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो स्वागत है आपका मेरे सेंटर में। ठीक है, तब तक के लिए चलिए, धन्यवाद।